थैंक यू थैंक यू। उससे पहले जब तरह तरह लोग जब देखते हैं मूवीज फिल्म फेस्टिवल में अलग अपने ही रिव्यूज होता है, जैसे हमने पहले ही चर्चा की है इस बारे में, आप अगर कुछ बताना चाहोगे इंडियन ऑडियंस एंड द ओवरसीज ऑडियंस व्हेन वी सी द रिव्यूज, सो व्हाट्स देयर इन योर माइंड एज अ मेकर? आई थिंक व्हेन वी प्लेड एट सिडनी फिल्म फेस्टिवल, we also played at Chicago and all, and over there they have a different perception of what they expect from India. मैं English में ठीक है ना सर, या हिंदी में बात करते हैं? It's fine, कोई भी language. कोई भी language. तो वहाँ पे जो नाम है मिस्टर हिंदी. Over there they liked it. They liked the film a lot. They were not expecting it to be a film like this when it comes out of India. They want a certain kind of film. So I think that was surprising to them. Also the way we made it, because it was an improvised sort of film that we've made. They like that even more, and I think the theme of it, just the way we treated it and all that stuff, it was quite like nice to hear that they really accepted it and they really liked it a lot. And what are you expecting from the Indian audience? कोई ऐसी बात like जो Indian audience नजरिए से देखेगी इस movie को? I think Indian audience, I hope that they will be able to accept it as a film which is Indian. Mm-hmm. It is actually a very Indian film. Okay, it is an urban set in Bombay film. We have it is in English and there's some Hindi as well inside of it. But you must understand that India has about 800 million people who can speak English, and about 350 million of them can speak English to the point where they can understand a show like Friends and laugh at the comedy of Friends. 350 million people, that's the population of America. That's how many Indian speakers we have. So I think it's an acceptable language as well. Aur mujhe lagta hai ki I really hope that they would accept it for this reason also. सबसे पहले आप लोग के लिए तो पर्सनली काफ़ी प्रोजेक्ट काफ़ी स्पेशल होगा, क्योंकि यू गाइस आर वर्किंग टुगेदर नॉट फॉर द फर्स्ट टाइम, आई नो बटिंग अ फीचर फर्स्ट टाइम, यस, इन अ फुल लेंथ फीचर फिल्म, एड्स वी हैव डन अ फ्यू एंड वी हैव डन अ शॉर्ट फिल्म टुगेदर। रिसर्च बराबर है फिर भी? हां बिल्कुल बराबर है सर। अगर कुछ बताना चाहोगे अभी इंडियन ऑडियंस जब देखेगी, ओवरसीज ऑडियंस ने सबसे पहले क्या नोटिस किया इस मूवी को देखने के बाद? I was lucky. I traveled with the film to Sydney. I traveled to Chicago. The audiences loved it everywhere. You know, I mean, and different screenings. What was very nice was in every screening, people came up and different people had different things they liked about the film. This is that kind of a film. You know, it's funny. It also hits you in the gut at times. It touches on many topics without actually, you know, it's not like an agenda-driven film about things. It's funny, and you go through the story about a couple. But all these things come out. So different people react to it differently. They like it for different reasons. So that's something that I, you know, we also had a screening in, we've had a screening at Mami in India, and those audiences loved it. And, you know, so what I love is that different people like different things about it. And I'm very excited ki, matlab people, because it's an Indian story about a couple in Bombay, and we want to know, you know, how people here react to it. Aapke liye kitni zyada special hai? मेरे लिए एज एन एक्टर बहुत ही स्पेशल फिल्म है, क्योंकि दिस इज़ एन इम्प्रोवाइज्ड फिल्म। जैसे जिस तरह से स्क्रिप्ट्स लिखी जाती हैं, पूरी डिटेल में स्क्रीन प्ले लिखा जाता है डायलॉग्स के साथ, उसमें ऐसा नहीं था। एक ढांचा था एक सीन का और हमने बाकी सब इम्प्रोवाइज किया। तो एज अ परफॉर्मर ये बहुत ही नया एक्सपीरियंस रहा और बहुत ही मज़ेदार एक्सपीरियंस रहा, और मुझे लगता है कि इस एक्सपीरियंस से बहुत ही फ्रेश और इंटरेस्टिंग डायलॉग निकल कर आया है। डायलॉग राइटिंग बहुत मुश्किल काम है और कई बार लोग इसको इतनी अहमियत नहीं देते हैं जितना देना चाहिए। तो कई बार डायलॉग्स बहुत ही लेबर्ड और ऐसे मतलब बनावटी लगते हैं फिल्म्स में। मतलब जिस तरीके से हम लोग बातें करते हैं लाइफ में, कि किसी एक थॉट से शुरू करते हैं, उसको छोड़ देते हैं, किसी और थॉट पे चले जाते हैं, वापस आते हैं उस थॉट पे, वो जो इनकन्सिस्टेंसीज होती हैं रेगुलर लाइफ में, जैसे हम बात करते हैं, ये डायलॉग उसको इनकैप्सुलेट करता है। कई बार अच्छे डायलॉग लिखने के चक्कर में हम बहुत लॉजिकल हो जाते हैं, इसमें ऐसा नहीं है, बहुत ही रैंडम चीज़ें हैं, लेकिन फिर भी वो कहानी को आगे बढ़ा रही हैं। सो आई थिंक द डायलॉग इज़ वेरी फ्रेश। दैट वाज द फर्स्ट थिंग दैट स्ट्रक मी अबाउट द फिल्म व्हेन आई वॉच्ड इट। आई थिंक ऑडियंसेस विल रिलेट टू दैट अ लॉट एंड रिलेट टू द फिल्म बिकॉज ऑफ द न्यूनेस इन द डायलॉग। और मुझे लगता है कि बहुत सारी सीरियस थीम्स हैं फिल्म में, लेकिन वो कभी भी किसी पॉइंट पे ऐसे प्रीची नहीं हो जाती है। इनफैक्ट बहुत ह्यूमर है और बहुत ही लाइट हार्टेडनेस के साथ बहुत सारी सीरियस चीज़ें कह जाती हैं। आई थिंक दैट इज़ समथिंग विच द ऑडियंसेस विल रियली लाइक। और मुझे बहुत खुशी है कि थिएट्रिकल रिलीज़ हो रहा है, क्योंकि कुछ फिल्में होती हैं जो कम्युनिटी व्यूइंग में ज़्यादा बेहतर होती हैं, और मुझे लगता है कि ये एक ऐसी फिल्म है। as
एज अ एक्टर कोई ऐसी बात आप लोगों ने नोटिस की होगी जो मामे फिल्म फेस्टिवल में भी चर्चा हुई, सिडनी में भी चर्चा हुई, कोई ऐसी चीज जो आप लोगों ने नोटिस की होगी, ऑडियंस ने आपको रिस्पॉन्स किया होगा कि ये चीज पर्टिकुलरली ये चीज काफी अच्छी लगी मूवी में? बहुत सारी चीज़ें एक्चुअली आई वुड से यू नो पीपल जैसे आप ऑडियंस में बैठे हो विद द रेस्ट ऑफ द ऑडियंस एंड लिसनिंग देम दे आर लाफिंग एट टाइम्स दे आर होल्डिंग देयर ब्रेथ देन देयर इज यू नो कलेक्टिवली दैट साइज़ तो वो थिएटर में मतलब देखने का एक मज़ा है वॉचिंग विद सो मेनी स्ट्रेंजर्स इन अ डार्क रूम तो बहुत सारी चीज़ें हैं और जब बाद में आके हमसे बात कर रहे थे दे वर यू नो टॉकिंग अबाउट सम पीपल आर टॉकिंग अबाउट the freshness of the dialogue that you know it this kind of dialogue you cannot write some people are talking about how it's exploring relationships some people have written reviews also about you know how it explores that about the gender issues so many things are it's touched so many there's so many things actually I would say I'm sorry I'm not going to pick one thing because there are many different things that people have liked about this what about you सिडनी फिल्म फेस्टिवल ने किसी ने एक बहुत खूबसूरत चीज़ कही थी उन्होंने बोला दिस इज़ अ पार्ट कॉमिक पार्ट ट्रेजिक टेल सो आई थिंक दैट्स क्वाइट अ नाइस वे टू डिस्क्राइब दिस फिल्म क्योंकि एक तरीके से कॉमेडी इज ट्रेजिडी विद टाइम सो इट काइंड ऑफ हैज दैट हाँ नहीं आई मीन कि कोई ट्रेजिडी होती है तो उससे आपको जब डिस्टेंस हो जाता है जब कुछ वक्त बीत जाता है तब उसकी कॉमेडी को आप पहचान सकते हैं आपको वो टाइम मिल जाता है सो इस फिल्म में दोनों हैं कि लाइफ में जो मुश्किलें होती हैं वो भी उसकी उसका एक्सपीरियंस भी दिला देता है लेकिन उसको किस कई बार हम बहुत सेंस ऑफ ह्यूमर से ज़िंदगी के बहुत मुश्किल एपिसोड से गुजर जाते हैं तो वो भी एक ए, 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 एक वो भी दिखाता है तो आई थिंक इट्स वेरी इंटरेस्टिंग लगता है ये जो शैडो है जो बातें सुन रहे हैं इज ही मेल फीमेल क्या है इसके पीछे इज ही आपने पूछा ये ही ये पता नहीं इज इट मेल फीमेल इट्स अ मिस्टिकल क्रिएचर जैसे करण ने एक बाकी इंटरव्यूज में भी कहा है दिस फिल्म also one of the genres of the film it has many genres is magical realism so this is the story of a couple which is a very real rooted story of a relationship drama in Mumbai but you have this mystical creature that comes in right it's not a human being in some sense so usko who is looking for its own identity ye relation mein kitna problem aane wala hai ya fir is relation ko aur aage tak badhayegi kis tarah se hoga bahut farak padne wala hai is relationship ko jahan se shuru hota hai end tak to bahut hi badal jata hai आपसे जानना चाहूँगा कि सबसे पहले मन में क्यों आया कि दिस पीपल शुड बी इन द मूवी क्योंकि मैं इनको जानता था पहले से मैं और पास है मैं इनको जानता मैं रसिका को जानता था पहले से कि हमने पिक्चर भी की थी पहले और उसके बाद जब मैंने लिखने का कोशिश किया था तब इट टर्न आउट टू बी दैट ये कपल के बारे में है एंड आई न्यू मुकुल एंड रसिका बहुत उनका इम्प्रोवाइज उन्होंने बहुत किया हुआ है तो आई थॉट ये उनका टूल सेट भी बहुत अच्छा है ये सब करने के लिए तो आई थॉट बी ग्रेट कास्टिंग इफ यू कैन गेट देम टू बी अ पार्ट ऑफ इट और थैंकफुली उनको भी पसंद आया था स्क्रिप्ट जो मैंने दिया था उनको सो गुड इट वर्क आउट एंड व्हाट वाज द बेस्ट पार्ट ऑफ वर्क टुगेदर बेस्ट पार्ट ऑफ वर्किंग टुगेदर यस वी सेव्ड ऑन ट्रांसपोर्ट कॉस्ट दैट्स शेयरिंग नो इट वाज एक्चुअली हम लोग एक्टिंग की बहुत बातें करते हैं घर में जब भी मैं शूट पे जाती हूँ वापस आती हूँ मैं बोलती हूँ ये दिस वर्क दिस डिडंट वर्क एंड आई कुड हैव डन दिस बेटर एंड इट वाज नाइस टू सॉर्ट ऑफ शेयर स्क्रीन स्पेस विद हिम एंड एक्सपीरियंस दैट टुगेदर यू नो सो ये प्रोजेक्ट पे कैसी चर्चा होती थी जब भी ये प्रोजेक्ट का दिन खत्म होता था जब आप घर पे जाते थे या फिर यू टेक रेस्ट तब किस तरह की चर्चा होती थी इस प्रोजेक्ट को लेकर एक्चुअली सिर्फ इस प्रोजेक्ट में हम एक दूसरे से अपने शूटिंग एक्सपीरियंसेस शेयर नहीं कर पाए क्योंकि एज कैरेक्टर्स तो क्योंकि इम्प्रोवाइज फिल्म में हम ये नहीं हमें मना था ये शेयर करने का कि एज अ कैरेक्टर व्हाट आर यू थिंकिंग आई कुडंट शेयर दैट विथ हिम एंड ही कुडंट शेयर व्हाट मोहित एंड रितिका हमारे कैरेक्टर्स का नाम है तो मोहित क्या सोच रहा है वो रितिका के साथ वो रसिका के साथ भी नहीं शेयर कर सकता और रितिका क्या सोच रही है वो मुकुल के साथ नहीं शेयर कर सकती सो इट वाज दैट बिकॉज दैट वुड किल एन इम्प्रोवाइजेशन अगर हमने पहले से ही तय कर लिया कि वो ये सोच रहा है उसको ऑलरेडी मालूम है सीन में जाने से पहले कि मेरा कैरेक्टर क्या सोच रहा है तो वो इम्प्रोवाइजेशन वहीं ख़त्म हो जाएगी तो इम्प्रोवाइजेशन में वो फ्रेशनेस और वो स्पॉन्टेनिटी और वो अर्जेंसी तभी आती है जब एक इंसान एक कैरेक्टर ये जानने की कोशिश कर रहा होता है कि दूसरा क्या सोच रहा है और दूसरी बात क्योंकि हम को एक्टर्स थे हम दोनों को ये बात रिस्पेक्ट करनी थी कि हम
I couldn't burden him with my opinion of what was happening on shoot, and he couldn't burden me with the same. So we had to respect that about each other. So all the discussions happened after the shooting was over. और अक्सर करण हमें notes देता था scene के एक take के बाद कि अगले take में अगले scene में आप ये सोच रहे हैं, आपका character ये सोच रहा है, और ये रसिका को कुछ बताता था जो मुझे नहीं बताता था, खुशफुसा के, और मुझे कुछ बताता था जो इसको नहीं बताता था, तो हम वो शेयर बिल्कुल नहीं कर सकते थे, तो इसलिए चर्चा कम हुई थी एक्चुअली शूटिंग के दौरान। करण, आपने जैसे इस इंटरव्यू के पहले भी मुझसे कहा था कि इस ये जो पोस्टर है उसके बारे में आप बताएंगे, इस पोस्टर के बारे में हमारी चर्चा हुई, इस पोस्टर के बारे में क्या है इस पोस्टर? हाँ, मुझे भी बता दो यार। नहीं सर, ये पोस्टर कुछ है, थोड़ा आगे आ जाइए, सॉरी यार, फिर से ये पोस्टर में कुछ इसके एक वो जो आता है आदमी और क्या है वो प्राणी नो वो जो ये जो प्राणी आता है वो कुछ दिमाग के साथ कुछ करता है, वो तो शायद इसकी वजह उसके बारे में वो लाइक दैट, ये स्पॉइलर है वगैरह, मैं बता दूंगा तो फिर फायदा क्या? नहीं, ऑल्सो हम सब के अंदर बहुत सारी आइडेंटिटीज हैं। हम किस तरह से सोचते हैं, हम सब के अंदर इतने सारे आइडेंटिटीज हैं। नाइस, आई लाइक दिस पोस्टर। ये भी डिपेंड करता है कि आप किसको किस पे टैप करो तो वो उभर आता है। तो इन शॉर्ट, इस पोस्टर के लिए मुझे एक मास का इंतजार करना है। बिल्कुल जी, ठीक है। जाते जाते एक आखिरी सवाल, मिर्जापुर 3 के लिए कितना और ज्यादा वेट करना पड़ेगा? क्योंकि आई नो पीपल हैव आस्क्ड सो मेनी क्वेश्चंस, मैं सिर्फ एक ही सवाल पूछूंगा, कितना और वेट करना पड़ेगा? ज़्यादा वेट नहीं करना पड़ेगा, एंड थैंक यू, आप लोगों ने इतने टाइम से इतना वेट किया है, लेकिन आई थिंक इट विल बी वर्थ द वेट। थैंक यू सो मच गाइस, थैंक यू, ऑल द बेस्ट, थैंक यू सो मच, थैंक यू, थैंक यू।